जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला ने दुनिया में बहुत खूबसूरत जगह बनाई हुई हैं, जिनको देखकर हमें अल्लाह ताला की कुदरत को देखकर हम बहुत खुश होते हैं। तो ये है चित्राल में है शंदूर लेक। तो ये बहुत खूबसूरत जगह है, पहाड़ों से घिरी हुई है और सब्ज़ा भी है और पानी भी बहुत खूबसूरत है। जी खुदा हाफ़िज़।